कैंट का मशीन है, इसमें कंप्लेन आया था कि भैया बीप की साउंड आ रही है। तो कस्टमर बोले कि शायद सर्विस करना होगा, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा है। तो चलिए इसमें बताते हैं प्रॉब्लम क्या कर रहा है। सर्विस का भी इसमें इंडिकेटर होता है और इसका और भी 2 प्रॉब्लम है। तो आप लोग वीडियो में बने रहें, बताते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रॉब्लम है क्या। कि मेरे हाथ में जो आप ईवी लैंप देख रहे हैं, ये ईवी लैंप जो है जल चुका है, उसकी वजह से बीप की साउंड आ रही है। ठीक है, तो चलिए इसको फटाफट हम लोग चेंज कर देंगे। यहाँ पे लगेगा इस तरीके से। तो प्रॉब्लम हमारा यही यूवी लैंप का है, ये जल चुका है, इसकी वजह से बीप की साउंड आ रही थी। और सेकंड हमारा प्रॉब्लम मेम्ब्रेन का है। अगर मेम्ब्रेन चोकअप ज़्यादा हो जाएगा, प्योरिटी नहीं बनेगी पानी की, तब भी वो इस तरीके का इंडिकेशन देगा। और थर्ड नंबर जो है हमारा सर्विस का है। इसका शेड्यूल होता है 6 से 7 महीने का। अगर आप सर्विस नहीं करवाएंगे तो इस तरीके का बीप साउंड दे देगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें।